अभी हम मदरबोर्ड को पीसी में कैसे इंस्टॉल करना है उसके बारे में देखेंगे। मदरबोर्ड को पीसी में इंस्टॉल करने से पहले आप इसके जो होल्स हैं मदरबोर्ड पे 1 2 3 4 5 6 7 और 8 होल्स, ये होल्स को केस में जो इसमें भी होल्स ऐसे प्रोविज़न बने हुए हैं तो उसके साथ मैच करें और उसमें इस तरह के जो स्टड्स रहते हैं जो कि आपको पैकेट में आता है, इस तरह के जो स्टड्स हैं इसको कैबिनेट में फिक्स कर लें। मैच करने के बाद ये स्टड्स जो होते हैं ये आपको मदरबोर्ड के नीचे जो कनेक्टर्स होते हैं इसके नीचे में जो कनेक्टर्स होते हैं यहाँ पे ये मेटल पार्ट होता है और ये कनेक्टर भी कंडक्टिंग है, तो ये शॉर्ट होने से इसे बचाता है। तो ये जो स्टड्स लगाने से ये कनेक्टर्स इसको टच नहीं करते हैं, तो शॉर्ट होने से बचता है। और इसी के वजह से अगर ये कनेक्टर्स इस केस को और ये मेटल पोर्शन को कनेक्ट होता है या टच होता है तो आपके नो डिस्प्ले का प्रॉब्लम आने का चांसेस ज़्यादा रहता है। तो इस तरह से ये स्टड्स को बिठाने के बाद आप मदरबोर्ड को कैबिनेट में धीरे से बिठाएं। ध्यान में रखें इसको मदरबोर्ड को केस में बिठाने से पहले आप ये जो उसके पोर्ट्स होते हैं ये बाहर की तरफ रहना चाहिए। तो इस तरह से आप मदरबोर्ड को धीरे से कैबिनेट के अंदर प्लेस करें और यहाँ पे आप देखें कि ये सारे उससे मैच हो रहा है और ये प्रॉपरली बैठ गया है। अब इसके बाद आप यहाँ पे इसके होल्स में मैच भी कर लें, चेक कर लें कि प्रॉपरली ये अलाइन हो रहा है। उसके बाद आप स्क्रू कस लें। पहले आप एक ही बार में स्क्रू को ज़्यादा टाइट ना कर लें। उसके बाद अभी सारे स्क्रूज को टाइट कर लें। ध्यान में रखें ज़्यादा टाइट ना करें, ज़्यादा टाइट करने से मदरबोर्ड क्रैक भी हो सकता है। फिर उतना टाइट करें ताकि मदरबोर्ड प्रॉपरली केस में बैठ जाए। अब आप देख सकते हैं कि मदरबोर्ड अच्छी तरह से कैबिनेट में बैठ गया।